हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू प्रो लाइफ। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में हिचकी क्यों बार बार आता है उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। उसका क्या रीज़न हो सकता है और उसका क्यों हिचकी बार बार होता है, उसका कुछ कारण कैसे हमको पता चलेगा और उसका कुछ अगर सिम्टम्स दिखाता है कैसे आपको पता लगा सकता है आप लोग कि हिचकी इसी वजह से हो रहा है। तो ये सारे जानकारी और उसका क्या डायग्नोसिस आप कैसे कर सकते हैं और उसका कुछ ट्रीटमेंट हो सकता है कैसे, और उसका कुछ होम रेमेडीज़ के बारे में, अगर आपको तुरंत हिचकी को बंद करना हो तो क्या करके आप बंद कर सकते हैं। और कुछ क्रोनिक हिचकी होता है जैसे कंडीशन को आप कैसे ट्रीट कर सकते हैं, आज इस वीडियो में पूरा देखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, हिचकी जो होता है हमारे शरीर में, हमारे चेस्ट के नीचे या हमारे जो एब्डोमेन होता है या पेट के ऊपर एक मसल्स रहता है जिसको हम डायफ्रागम बोलते हैं। डायफ्रागम हमारे शरीर में जो अहम भूमिका निभाता है, कुछ जैसे कि आपका रेस्पिरेशन में ज़्यादा काम आता है। अगर हम सांस लेते हैं तो डायफ्रागम थोड़ा फैल जाता है और जब लेते हैं तो अपने पोजीशन पे आ जाता है। जब डायफ्रागम में सिकुड़ जाता है, यानी उसमें कुछ कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है, तो हमारे शरीर में जो हिचकी का प्रॉब्लम शुरू होता है जब हम हिचकी लेते हैं। और जब हिचकी डायफ्रागम में कॉन्ट्रैक्शन हो जाता है और हमारे जो वोकल कॉर्ड है, वोकल कॉर्ड में कॉन्ट्रैक्शन की वजह से भी हमारा हिचकी का जो साउंड है बाहर आता है। तो इसी वजह से बेसिकली आपका जो हिचकी होता है। तो अगर हिचकी आपको एक हिचकी ये जो जनरली है, ये अगर जनरली चल रहा है या 10-15 मिनट इसी में अगर चल रहा है और धीरे धीरे बंद हो जाता है, इसी में आपका कुछ टेंशन नहीं होता है। अगर ये हिचकी आपका 2 दिन से या 24 घंटे से अगर ज़्यादा हो रहा है तो इसको हम क्रोनिक हिचकी भी बोल सकते हैं या क्रोनिक हिपक्स भी बोल सकते हैं। फ्रेंड्स, ये तो था जो जनरल हिचकी के बारे में। अगर क्रोनिक हिचकी किसको हुआ तो उनका ज़्यादातर जो उनके पास दिखाया जाता है, उनका वेट लॉस हो सकता है और उनको भूख लगना भी कम हो सकता है। तो ये सारे परेशानियां उनके पास दिखाई देता है। तो फ्रेंड्स, अगर हम देखेंगे हिचकी का कुछ कारण, कैसे हिचकी किस किस कारण की वजह से आपको हिचकी होता है। डायफ्रागम में अगर इन्फ्लामेशन होता है तो इस कारण की वजह से भी हिचकी होता है। और कुछ बाउल डिजीज या आपका पेट में कुछ बीमारी के कारण भी आपको हिचकी आ सकता है। या आप ज़्यादातर अल्कोहल ले रहे हैं या कुछ टोबैको भी च्युइंग कर रहे हैं तो उसी कंडीशन में भी आपको हिचकी आ सकता है। यूरिमिया, अगर हाई लेवल ऑफ जो वेस्ट प्रोडक्ट होता है हमारे शरीर में, वो अगर ज़्यादा निकल रहा है, यानी आपका पेशाब अगर ज़्यादा हो रहा है, तो उसी कंडीशन में भी आपको हिचकी आ सकता है। और कुछ प्रेगनेंसी कंडीशन भी है और किसी को अगर पैनक्रियाटाइटिस भी है तो उसी में भी आपको हिचकी आने का चांसेस ज़्यादा रहता है। आपका यूरिनरी ब्लैडर में कुछ इरिटेशन हो रहा है तो उसी में भी हो सकता है, या कुछ लिवर डिजीज़ में भी और हेपाटाइटिस में भी होने का चांसेस रहता है। गैस्ट्रोनल डिजीज़ में भी आपको हो सकता है। और कुछ ऐसे मेडिसिन है जिसकी वजह से भी आपको होने का चांसेस रहता है, जैसे कि आप कुछ लोग एनास्थेसिया ड्रग ले रहे हैं या एनास्थेसिया कुछ ले रहे हैं या कुछ डायबिटिक मेडिसिन ले रहे हैं या ब्लड प्रेशर मेडिसिन भी ले रहे हैं, उसकी वजह से भी, और कुछ ट्रैंकुलाइजर भी है। तो ये सारे दवाई की वजह से भी आपको जो हिचकी का चांसेस आपके पास ज़्यादा रहता है, या क्रोनिक हिचकी भी इसके कारण भी हो सकता है। अगर ये सारे कंडीशन की वजह से, ये सारे फैक्टर की वजह से आपका हिचकी बार बार हो रहा है, या क्रोनिक हिचकी हम बोल सकते हैं उसको, अगर क्रोनिक हिचकी हो रहा है तो इसमें आपका वेगस नर्व डैमेज होने का चांसेस रहता है, या इरिटेशन होने का भी चांसेस इसमें रहता है। अगर हम देखें कुछ कॉम्प्लिकेशंस के बारे में देखेंगे, अगर आपका कुछ हिचकी हो रहा है बार बार तो आपको बोलने में डिफ़िकल्टी हो सकता है, सोने में भी डिफ़िकल्टीज आ सकती हैं, या कुछ खाने में भी डिफ़िकल्टीज आ सकते हैं। ये सब डिफ़िकल्टीज का सामना करना पड़ सकता है आप लोगों को, तो इसके ऊपर भी थोड़ा ध्यान देना चाहिए। अगर आपको हिचकी बार बार रहता है या
कई दिन हो गए हैं आपका हिचकी ठीक नहीं हो रहा है, तो उसी में आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए और उसमें डॉक्टर कुछ एडवाइस करते हैं। जैसे कि आपका कुछ ब्लड एग्जामिनेशन कर सकते हैं, कुछ डायबिटीज़ का भी कुछ टेस्ट करवा सकते हैं, क्योंकि डायबिटीज़ के दवाई के कारण भी आपका हिचकी होने का चांसेस रहता है। तो उसी उसी प्रकार के आपका ब्लड का भी कुछ टेस्ट भी हो सकता है, या अगर ज़्यादा देर रहता है आप कुछ जैसे कि एक्सरे कर सकते हैं, सीटी स्कैन करवा सकते हैं और एमआरआई भी करवा सकते हैं, और कुछ एंडोस्कोपी भी आप करवा सकते हैं। अगर गैस्ट्रोइंटरनल डिजीज़ के वजह से भी हो रहा होगा तो आप एंडोस्कोपी भी करवा सकते हैं। उसका कुछ ट्रीटमेंट के बारे में देखेंगे। डॉक्टर आपको कुछ बैक्लोफेन टाइप का कुछ दवाई आता है जो मार्केट में बैक-10 करके भी आता है, और कुछ क्लोरोप्रोमाथाजिन करके भी ये दवाई आता है, और मेटोक्लोप्रोमाइड करके भी दवाई आता है। आप ये सारे दवाई भी आपके डॉक्टर के एडवाइस के अनुसार आप इसको कंटिन्यू कर सकते हैं आपके हिचकी ख़त्म होने तक। अगर कुछ उसका हम होम रेमेडीज़ के बारे में देखेंगे, तो आप एक क्या करेंगे, एक जो पेपर का जो बैग होता है, पेपर बैग को आप आपका मुंह और सांस को उसके अंदर छोड़ के आप खुद ले सकते हैं। इसी में भी आपका हिचकी कम हो सकता है। अगर आप थोड़ा कोल्ड वाटर भी लीजिए और उसमें थोड़ा गार्लिक भी डाल के आप उसको पी सकते हैं, उसी में भी आपको फ़ायदा मिलेगा। अगर आप कुछ शुगर लीजिए, शुगर को आप चॉकलेट की तरह या च्युइंग कीजिए, उसमें भी आपको फ़ायदा मिल सकता है। सांस को आप 10 या 20 सेकंड तक आप बंद करके भी रख सकते हैं। आपका जो चेस्ट होता है, चेस्ट को आप कंप्रेस करके भी रख सकते हैं। आपका टोंग को भी आप खींच सकते हैं, बाहर के तरफ खींच सकते हैं, उसी में भी हिचकी बंद हो जाता है। अगर आप भी थोड़ा विनेगर का एक ड्रॉप आपका जीभ के ऊपर देकर भी आप कुछ समय तक देकर भी रख सकते हैं, तो उसी में आपका जो हिचकी का कॉम्प्लिकेशंस है ये आपका घर में भी दूर हो जा सकता है। हिचकी बार बार हो रहा है तो उसी में कुछ चीज़ आपको करना नहीं चाहिए, जैसे कि अगर आप अल्कोहल ले रहे हैं या कुछ टोबैको वगैरह ले रहे हैं, उस चीज़ से आपको दूर रहना चाहिए। और कुछ कार्बोनेटेड बेवरेज होता है उससे भी आपको दूर रहना चाहिए। अगर आप ज़्यादा खाना खा रहे हैं तो आपका जो खाने का क्वांटिटी है उस क्वांटिटी को थोड़ा कम कर देना चाहिए, क्योंकि गैस्ट्रोनल जो डिजीज़ की वजह से भी आपको हिचकी आने का चांसेस रहता है। तो ये सारा जो प्रिवेंशन मैंने बोला और कुछ होम रेमेडीज बोला, आप इसको फॉलो करके आपका हिचकी को कम करवा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो था आज का टॉपिक, हिचकी के ऊपर थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन। अगर आप हमारे चैनल पे डकार के बारे में नहीं देखे हैं तो आप डकार के बारे में चैनल में आई बटन में लिंक दिया है, जाके आप देख सकते हैं डकार के बारे में, डकार क्यों होता है, उसका क्या कारण है, और उसका ट्रीटमेंट के बारे में भी पूरा ब्रीफली डिस्कशन किया हुआ है। आप जाके देख सकते हैं डकार के बारे में। तो फ्रेंड्स, ये तो था हिचकी के बारे में इन्फॉर्मेशन। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ भी बेल बटन को भी दबा दीजिए, ताकि ऐसे ही हेल्थ से जुड़ी इन्फॉर्मेशन आपको पहले मिल सके। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।